गाइस, मैं हूँ सक्षम और आप देख रहे हैं सक्षम टेक वर्ल्ड। गाइस, आज हम लोग का टॉपिक ये है कि कितना यूट्यूबर होते हैं जो अपना फेस नहीं दिखाकर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब चलाते हैं, जैसे मैं हूँ। क्योंकि हम लोग को लगता है कि मेरा फेस ख़राब है या लाज लगता है, इस कारण तो वो लोग भी कभी कभी अपने यूट्यूब चैनल छोड़ देते हैं। वजह यही है कि वो लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग से बनाते हैं, अचानक स्क्रीन रिकॉर्डिंग में मतलब म्यूट हो जाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का साउंड। जिस तरह अभी मैं बोल रहा हूँ तो साउंड नहीं आएगा, सिर्फ मैं इस तरह हटा रहा हूँ, लगा रहा हूँ या कुछ भी ऐप डाल रहा हूँ तो आएगा। जिस तरह फेसबुक कर रहा हूँ तो फेसबुक आएगा, पर मेरा साउंड नहीं आएगा। तो इसलिए और सब मतलब चैनल वाले क्रिएट मतलब जितने यूट्यूब चैनल्स होते हैं ना, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं छोड़ के मतलब हट जाते हैं, नया यूट्यूब बनाते हैं। इस तरह उनका कोई घाटा नहीं है, पर उनका कोई फ़ायदा भी नहीं है। ये पूरा प्रॉफिट चल जाता है यूट्यूब कंपनी का। जितना आप यूट्यूब चैनल बनाकर छोड़िए उन लोगों का प्रॉफिट हो जाएगा। हाँ, पर बनाइए और आप उसमें आप भी मतलब वीडियो बनाकर डालिए, फेमस होइए, तब इसमें आपका भी फ़ायदा होगा और यूट्यूब चैनल का भी। तो आज उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना, क्योंकि मेरे संग भी अचानक ऐसे ही हो गया। तो मेरे भाई ऐसा हेल्प किया तो उसी के यूट्यूब चैनल से बना। चलो गाइज, अब चला जाए डायरेक्ट सॉल्व किया जाए। आपको अपने मोबाइल में आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग जहाँ पर है उसको क्लिक करना पड़ेगा, एकदम प्रेस करना पड़ेगा। ठीक है, प्रेस कीजिएगा। मैं वीडियो से बनाता हूँ पर इसमें नहीं डालता हूँ, डिलीट कर देता हूँ जैसे बनाकर। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर स्क्रीन रिकॉर्डिंग लिखा है, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग साइड में लिखा है, वहाँ पर एक मतलब सेटिंग का पॉइंट है, तो उसको क्लिक कीजिए। सेटिंग लोगो है, क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लिखा है साउंड सोर्स, तो साउंड सोर्स पर क्लिक कीजिए। नहीं होगा क्योंकि अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, पर अभी जहाँ पर मेरा यहाँ पर साउंड सोर्स सिस्टम में साउंड और फ़ोन माइक्रोफोन लिख के यहाँ पर बगल में साइड में माइक का ऑप्शन दिया है। वैसे यहाँ पर 3 ऑप्शन होता है। फर्स्ट होता है म्यूट, सेकेंड होता है माइक और थर्ड होता है साउंड सिस्टम। तो आपको आपका मोबाइल का होता है ये सिस्टम चल जाता है आपके साउंड सिस्टम पर, इसलिए आपका इस तरह होता है। फिर आपको साउंड सिस्टम से हटाकर और आपको माइक पर क्लिक करना। गाइस, बहुत सिंपल है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब कीजिए, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिस पर क्लिक कीजिए। और गाइज, आपको एक और यूट्यूब चैनल का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि वो मेरे दोस्त का है। और प्लीज़ गाइज सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद गाइज, बाय बाय।